हिस्ट्री थोड़ी देर में किसी को परेशान करने के लिए काफी है, लेकिन चार्ल्स ओसबोर्नी ने अपनी पूरी जिंदगी इन हिचकियों के साथ बिताई। ऐसा नहीं कि वो बचपन से इसके शिकार थे। चार्ल्स ओसबोर्नी जब 28 साल के थे तब एक दिन अचानक उन्हें हिचकियां आई और उनके मरने तक वो साथ रही। उनकी हर मिनट 40 बार हिचकियां आती थी। 1990 में एक दिन पहली बार उनकी हिचकियां बंद हुई और अगले दिन ही उनकी मौत हो गई। सिर्फ एक ही दिन मिला उन्हें बिना हिचकी के जीने का। अपनी पूरी जिंदगी में 595 मिलियन बार उन्हें ये हिचकी आई थी। ये एक अजीब वर्ल्ड रिकॉर्ड